गुड आफ्टरनून, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. सो व्हाट इज ह्यूमन नेचर? इफ वन इंफॉर्मेशन कम्स, वी स्टार्ट गेटिंग वरीड अबाउट अनदर इंफॉर्मेशन. अल्टीमेटली वी रिमेन इन दिस स्टेज ऑफ वरी, एंड द बेस्ट वे इज टू लीव वरी एंड टू एक्ट, बट स्टिल टू सेटिस्फाई the eagerness, I am making this video. The moment we uploaded video about new dates of IBPS mains and the notification of IBPS main on their website. Now next worry of candidates is what about calendar 2021? Whether it will come on time, whether it will be delayed, what will happen? Now, in normal course, such calendar comes in the month of January, around 16th January. And based on that calendar, examination season starts around July, August every year. So even if dates are postponed, the process is likely to be completed either in the month of March, or it may be delayed, it may go up to May at the most. Even if it goes up to May, I don't think it is going to materially alter the next year's schedule. But if due to any reason that is unforeseeable, at this stage, this schedule is also not maintained, some further deferments happen, then it is difficult to say what is the fate of calendar 2021. So what is the best recourse? The best recourse is we should wait till 16th of January. Instead of having any speculation, let's hope that the calendar 2021 will come on 16 January and we will have next year exams as per schedule. But once older exams are pending, process is not completed, expecting everything to become normal in such a short span of time is also over expectation. So it can be either way. They may like to take some cool off period, they may delay some of the processes, or they may come with the regular process next year. This all will only be clear when calendar is released. So it is a wise thing. Right now we should focus on the exams that is in hand, and we should continue to prepare for future year examination also, if you are not eligible for this year examination. The dates will be known sooner or later. It should not deter your preparation. I always say, remain exam ready all the time. Let exams be announced even at short notice, you should be ready. So right now, we can be hopeful that the calendar will come on scheduled date unless something unforeseeable happens. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. अब मानव का क्या स्वभाव है कि हमेशा चिंता में रहना. एक चिंता पूरी होती है फिर हम दूसरी चिंता में लग जाते हैं, फिर दूसरी चिंता का समाधान होता है, फिर तीसरी चिंता में लग जाते हैं. पहले चिंता सता रही थी एग्जाम हो जाए, फिर एग्जाम्स की डेट आ गई, कुछ डेट पोस्टपोन हो गई, फिर नई डेट्स आ गई, कुछ एग्जाम हो भी गए, अब चिंता सतानी शुरू हो गई कि अगले साल का कैलेंडर कब आएगा. जबकि होना क्या चाहिए कि हमें चिंता मुक्त रहना चाहिए. जो चीजें हो रही हैं पहले उनको तो निपटें,
अभी इतने एग्जाम हमारे सिर पे पड़े हैं, पहले उसको तो निपटें, पर फिर भी क्योंकि आपका प्रश्न है मैं उसको इग्नोर नहीं करना चाहता, इसलिए हम ये वीडियो बना रहे हैं। आज काफ़ी लोगों ने मुझसे प्रश्न किया कि सर IBPS कैलेंडर कब आएगा 2021 का, हमें तो 2021 में एग्जाम देना है। देखो जो अभी की डेट्स आई हैं उससे अभी कुछ पिक्चर क्लियर नहीं है, या तो मार्च में प्रोसेस ख़त्म हो जाएगा फिर तो कोई इशू ही नहीं है। अगर मार्च में IBPS प्रोसेस नहीं कर पाया तो ये प्रोसेस मई तक खिंच सकता है, क्योंकि अप्रैल के भी शुरू के दिनों में इंटरव्यू हो जाने मुश्किल होते हैं क्योंकि बैंक्स के अंदर ऑडिट शुरू हो जाता है एनुअल। तो अगर मार्च के पहले हफ्ते में इंटरव्यू नहीं निपटते हैं तो फिर थोड़ा सा और डिले हो सकता है, क्योंकि जो बैंक की मैनेजमेंट है उसको सारे एस्पेक्ट देखने हैं, खाली रिक्रूटमेंट नहीं देखना है, क्योंकि ये जो रिक्रूटमेंट है वैसे भी नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर के लिए, और उसमें मतलब जो अपॉइंटमेंट्स हैं वो तो आराम से ही दी जानी है। जैसे इस साल अभी भी CRP 9 की पूरी नहीं हुई है अपॉइंटमेंट्स, ऐसे ही CRP 10 की भी अपॉइंटमेंट्स तो आप सोचिए अगले साल अक्टूबर नवंबर दिसंबर में ही होंगी, तो इसलिए वो रिजल्ट मार्च में निकाल दें या अप्रैल में निकाल दें या मई में निकाल दें, उससे कोई ज़्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो इसलिए ये कार्ड तो ओपन रहेगा, वो ओवर स्ट्रेच होके इसको प्रोसेस को ख़त्म नहीं करेंगे, प्रोसेस वो इसी तरीके से करेंगे जिसके अंदर टाइम शेड्यूल आप बैंक के ऑफिसर्स के पास भी हो और कैंडिडेट्स के पास भी हो, तो इसलिए दोनों चीज़ें ओपन हैं। अब मान लीजिए मार्च तक ख़त्म हो जाता है प्रोसेस तब तो कोई बात ही नहीं है, और मई तक ख़त्म होता है तो भी कोई इतनी चिंता की बात नहीं है। क्यों? क्योंकि अगले साल के एग्ज़ाम तो का प्रोसेस तो जुलाई अगस्त से ही शुरू होता है, तो इसलिए ये भी पूरी संभावना है कि 16 जनवरी को ही कैलेंडर आ जाए और उसके अंदर डेट्स भी हर साल की भांति उन्हीं महीनों के लिए प्रपोज की जाए जिसमें हर साल एग्ज़ाम होते हैं। तो एज ए कैंडिडेट हमें क्या करना चाहिए, एज ए कैंडिडेट हमें एग्ज़ाम रेडी रहना चाहिए, हमें ये मान के चलना चाहिए कि अगले साल एग्ज़ाम टाइम पे होंगे, हमें उसकी तैयारी करनी है और प्रेजेंट पैटर्न पे ही होंगे, ये हमें मान के चलना है। होंगे या नहीं होंगे ये तो अगले साल ही पता लगेगा, क्योंकि CET सितंबर में संभावित है, उसके बहुत कम चांसेस हैं सितंबर में वो लागू हो जाए, तो इसलिए IBPS की काफ़ी प्रबल संभावना है कि वो प्रेजेंट सिस्टम से 2021 के एग्ज़ाम कंडक्ट करा दे, ये प्रबल संभावना है। पर एक्चुअल तो तभी पता लगेगा जब वो नोटिफिकेशंस आएंगे, क्योंकि अभी कोई डिसीजन तो उस पर हुआ नहीं है, अभी तो आपकी एक जिज्ञासा है जिसको शांत करने के लिए हम ये वीडियो बना रहे हैं। अपने अनुभव के आधार पे मैं बता रहा हूँ क्या हो सकता है, ऐसा होगा या नहीं होगा ये तो जब डेट्स डिसाइड होंगी तभी पता लगेगा। पर अगर हम पढ़ाई करते हैं, हम तैयार रहते हैं, उसमें नुकसान कुछ नहीं होना आपको, ठीक है? तो अगर हम प्रेजेंट पैटर्न पे तैयारी करते हैं और तैयार रहते हैं तो उससे नुकसान नहीं होना, फायदा ही होना है, क्योंकि कई लोग तैयारी नहीं शुरू करेंगे, इंतजार करेंगे, और आप तैयारी शुरू कर लोगे तो आप आगे ही रहोगे उन लोगों से। तो मेरा मानना तो यही है कि आप अपनी तैयारी शुरू कर लें ये मानते हुए कि जनवरी के अंदर नोटिफिकेशन आएगा, और उसके हिसाब से अपनी पढ़ाई जारी कर लें। पर कोई इंफॉर्मेशन है या नहीं है ये अभी कुछ नहीं कहा जा सकता, इंफॉर्मेशन हमें पता ही तब लगेगी जब 16 जनवरी आ जाएगी, ठीक है? सो गॉड ब्लेस यू ऑल।